सो बच्चों स्टार्ट करेंगे। जो आज का डिस्कशन है दैट्स ऑन यस डिफरेंस बिटवीन, कल सेल और अग्रीमेंट टू सेल देखा था अपन ने, है ना? ओके आज का जो डिफरेंस बिटवीन है दैट इज द डिफरेंस बिटवीन सेल एंड, अच्छा हायर परचेज भी हो गया था ना अपना। चलिए नेक्स्ट इज द डिफरेंस बिटवीन सेल एंड बेलमेंट। सो व्हाट इज द सेल? तो अपन सबको पता है क्या होता है। सेल में क्या होता है? वी ट्रांसफर ओनरशिप फ्रॉम होम टू होम, फ्रॉम सेलर टू द बायर, वी ट्रांसफर द ओनरशिप। किसमें बच्चों? सेल में। नाउ बेलमेंट में क्या होता है? कैन समवन लेट मी नो व्हाट हैपेंस इन बेलमेंट? बच्चों यस, बेलमेंट में वी जस्ट ट्रांसफर, बेलमेंट में हम क्या करते हैं? ट्रांसफर करते हैं। क्या ट्रांसफर करते हैं? वी ट्रांसफर पोजीशन। सो सिंपल सी चीज है। इफ नमेश इज गोइंग टू राइट हिज एग्जाम्स, ही डज नॉट हैव अ पेन। नमेश एग्जाम लिखने जा रहा है और उसके पास क्या नहीं है? पेन नहीं है। वो क्लास में आता है और क्लास में आके मुझसे कहता है कि दुष्यंत सर प्लीज गिव मी अ पेन, आई हैव टू राइट माई एग्जाम्स। मैं उसको क्या देता हूं? पेन दे देता हूं। किस लिए देता हूं? एग्जाम लिखने के लिए मैंने उसे पेन देता हूं और मैं कहता हूं कि नमेश एज सुन एज यू आर डन विथ योर एग्जाम, मेरा पेन मुझे क्या कर देना? वापस कर देना। दैट्स व्हाट, दैट्स अ बेलमेंट। दैट इज व्हाट बेटा? दैट इज अ बेलमेंट। इज दैट क्लियर टू एवरीवन? सो बेलमेंट में क्या होता है बच्चों? आप गुड्स की ओनरशिप देते हो, पोजीशन देते हो, और हमेशा के लिए देते हो या एक पर्पस के लिए देते हो, और सामने वाले को क्या करना है? जैसे वो पर्पस अकम्प्लिश हो गया, सामने वाले को क्या करना है? गुड्स क्या करने हैं? रिटर्न करने। दिस इज कॉल्ड एज बेलमेंट। अच्छा नमेश को जब मैंने पैसे दिए, मैंने पेन दिया था, तो क्या मैंने उससे पैसे लिए थे यूज करने के? नहीं। तो इसको बोलते हैं, ये जो बेलमेंट है ये है ग्रेचुइटियस। ग्रेचुइटियस का मतलब फॉर फ्री, इसके लिए कोई कंसिडरेशन की जरूरत नहीं है। दूसरा बेलमेंट होता है नॉन ग्रेचुइटियस बेलमेंट। अगर मैं नमेश को पैसे पेन देता और मैं क्या बोलता नमेश को कि नमेश ये पेन मुझे क्या चाहिए? मैं आपको पेन तो दे रहा हूं बट मुझे रेंट चाहिए, 1 रुपए घंटे का या 2 रुपए घंटे का, मुझे क्या चाहिए? रेंट चाहिए। तो ये होता है नॉन ग्रेचुइट। मतलब बेलमेंट जो है कंसीडरेशन के साथ भी हो सकता है, कंसीडरेशन के बिना भी होता है। दो पार्टीज होती हैं। जो गुड्स, जो पेन दे रहा है, गाड़ी, जैसे तुम लोग बच्चों, तुम लोग जूम कार किराए पे लेते हो, दैट इज बेलमेंट। कौन सा बेलमेंट है? नॉन ग्रेचुइटियस, बिकॉज यू पे। आप मूवीज देखने के लिए सीडियां किराए पे लाते थे जब छोटे थे, क्या था बच्चों वो? दैट वाज अ बेलमेंट। दैट वाज अ बेलमेंट। विच बेलमेंट? नॉन ग्रेचुइटियस। तो ध्यान से देखते हैं, ये सेम ही होगा बच्चों हर जगह। सेल क्या होगा? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल वुड बी सेम एवरी प्लेस। नाउ बेलमेंट, बेलमेंट का मतलब होता है ट्रांसफर ऑफ पोजीशन इन द गुड्स फॉर स्पेसिफिक पर्पस ऑन अ कंडीशन दैट गुड्स शैल बी रिटर्न व्हेन द पर्पस इज। बेलमेंट का मतलब होता है गुड्स का पोजीशन ट्रांसफर करना। किसके लिए? और इस शर्त पे कि जैसे ही वो पर्पस अकम्प्लिश होता है, गुड्स आपको क्या करने हैं? मेरे रिटर्न करने हैं। देयर इज एन ऑब्लिगेशन। सेल में क्या बायर गुड्स वापस करता है? लेकिन बेलमेंट में बायर को गुड्स वापस करने होते हैं। कब वापस करने होते हैं? पर्पस फुलफिलमेंट होने के बाद। देयर आर टू पार्टीज इन बेलमेंट, दैट इज बेलर एंड द बेली। द पर्सन हु ट्रांसफर्स द पोजीशन इज नोन एज, और जिस बंदे को पोजीशन ट्रांसफर होता है इज नोन एज बेली। बेलमेंट कंसीडरेशन के साथ भी हो सकता है और कंसीडरेशन के बिना भी हो सकता है। So bailment may be gratuitous and bailment may be non-gratuitous also. Is that clear to everyone? So ये क्या हो गया? This is what? This is bailment. सेल में ओनरशिप ट्रांसफर होती है। सेल में एक बार गुड्स बायर के पास पहुंच गए, बायर वापस नहीं करता गुड्स। बेलमेंट में गुड्स बायर के पास पहुंच जाते हैं, बायर को गुड्स वापस करने होते हैं। सेल में एक पार्टी सेलर होती है, दूसरी पार्टी बायर होती है। बेलमेंट में बेलर और एक और बट डिफरेंस ऐसा है कि सेल में जो लॉस होता है, गुड्स अगर डिस्ट्रॉय होते हैं तो कौन लॉस बेयर करता है? ओनर है, वो बेयर करता है। सेल में ना, मतलब कौन बेयर करेगा? बायर बेयर करेगा ना लॉस। बेलमेंट में कौन बेयर करेगा? नहीं, बेलमेंट में जो ओनर है वही बेयर करता है। लेकिन अगर गुड्स किसकी गलती से डिस्ट्रॉय हुए हैं?
बेली की गलती से डिस्ट्रॉय हुए। फॉर एग्जाम्पल नमेश को मैंने पेन दिया, पेन नेचुरली खराब हो गया, उसकी इंक खत्म हो गई, हु इज रिस्पॉन्सिबल? ओनर। बट नमेश ने जानबूझ के पेन का निब लिया, पेन का क्या लिया? निब लिया और अपने यहां पे मार दिया बच्चों, पेन की निब टूट गई, हु इज रिस्पॉन्सिबल? अंकिता, हु इज रिस्पॉन्सिबल? बेली। बेली ना, क्यों? क्योंकि उसकी गलती से, उसने खुद ने तोड़ा पेन बच्चों, मैंने थोड़ा, पेन नेचुरली खराब हुआ था क्या ना? तो बेलमेंट में बेली कब रिस्पॉन्सिबल होगा? जब गुड्स किसकी गलती से डिस्ट्रॉय होते हैं? बेली की गलती से। अगर गुड्स नेचुरली डिस्ट्रॉय हो रहे हैं तो कौन लायबल होगा? ओनर। ओनर कौन है? बेलर। चलिए, नेक्स्ट इज सेल एंड कॉन्ट्रैक्ट ऑफ वर्क एंड लेबर। अगला जो डिफरेंस बिटवीन है वो किसके बीच में है? सेल एंड कॉन्ट्रैक्ट ऑफ व्हाट बेटा? वर्क एंड लेबर। सीधी सी बात है बच्चों, आपने आईकेन एकेडमी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है। यू ऑल हैव एंटर इनटू कॉन्ट्रैक्ट विद हुम बच्चों? आप सब लोगों ने आईकेन एकेडमी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है। यस और नो? यू ऑल हैव एंटर इनटू अ कॉन्ट्रैक्ट विद अस। तो क्या हो गया? when you all have entered into a contract with us, so have you purchased any goods from us? आपने कोई सामान खरीदा है हमसे? No, of course not. आपने हमसे कोई भी सामान नहीं खरीदा। You have not purchased any goods from us, but you have taken our services. You have taken our, so मुझे बताइए बच्चों, what is the difference between contract of sale and contract of work and labor? So contract of sale में what you buy? You buy goods. Contract of sale में आप क्या खरीदते हैं? Goods खरीदते हैं। Contract of work and labor में आप क्या खरीदते हैं? Goods खरीदते हैं, services खरीदते हैं? You buy services. Is that clear? So sale में क्या होता है बच्चों? We transfer what बेटा? और same ownership passes. कॉन्ट्रैक्ट ऑफ वर्क लेबर में, इन द कॉन्ट्रैक्ट ऑफ वर्क एंड लेबर ओनली, दुष्यंत जैन खरीदते नहीं हूं आप कि चल बेटा चला जा पट्टा बांध चल हमको लॉ पड़ा। नो, व्हाट यू परचेज? यू परचेज माय सर्विसेज। देयर इज नो ट्रांसफरशिप ऑफ ओनरशिप इन गुड्स, बट ओनली व्हाट इज ट्रांसफर्ड बच्चों? सर्विसेज आर ट्रांसफर्ड। इज एवरीवन विद मी? नाउ फॉर्मेलिटीज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल, रेफर बुक। बुक मीन्स कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को रेफर करो। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में क्या क्या होना चाहिए? अपन ने पढ़ा है ना, टू पार्टीज, कंसिडरेशन, लॉफुल ऑब्जेक्ट, लॉफुल पर्पस। ठीक है, अगर नहीं भी करना तो भी कट कर दो, कोई दिक्कत नहीं। नाउ व्हाट इज सब्जेक्ट मैटर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट सेल? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल, गुड्स। गुड्स या तो क्या हो सकते हैं? एग्जिस्टिंग गुड्स हो सकते हैं, मतलब तुम दुकान पे गए, दुकानदार के पास वो गुड्स क्या है? यू वेंट टू अ शॉप, दुकानदार के पास, मैं डेयरी मिल्क खरीदने गया, दुकानदार के पास डेयरी मिल्क है, तो वो कौन सा गुड्स है? दैट हैपेंस टू बी एन एग्जिस्टिंग गुड्स। वो कौन सा गुड्स है? एग्जिस्टिंग गुड्स है। उसके बाद बच्चों, तो सब्जेक्ट मैटर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल मस्ट बी विच गुड्स बच्चों? मूवेबल गुड्स क्या हो सकता है? एग्जिस्टिंग भी हो सकता है और फ्यूचर भी हो सकता है। एग्जिस्टिंग गुड्स के केस में अपन क्या कर लेते हैं? एग्जिस्टिंग गुड्स के केस में अपन बना लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल, और फ्यूचर गुड्स के केस में नॉर्मली फ्यूचर गुड्स के केस में क्या बनाते हैं? मतलब फ्यूचर गुड्स के केस में तो हमेशा अग्रीमेंट टू सेल होगा। एग्जिस्टिंग गुड्स में क्या हो सकता है? कॉन्ट्रैक्ट टू सेल भी हो सकता है और अग्रीमेंट टू सेल भी हो सकता है ना। मैंने आपको बताया था, आप डेयरी मिल्क खरीदने गए, आपके पास 10 रुपए है, डेयरी मिल्क आपको पसंद आई 100 रुपए वाली, तो आप क्या करते हो? आप इसको 10 रुपए देते हो और बोलते हो 90 रुपए में लाके देती हूं, तो क्या हो गया? इट्स एन अग्रीमेंट टू सेल। आपको ओनरशिप कब देगा वो डेयरी मिल्क की? when you pay him, what you pay him? Remaining 90 when you pay him, then only he will transfer you the ownership. So existing goods में दोनों हो सकता है, agreement to sell भी हो सकता है और contract of sale भी हो सकता है। Is everyone with me? आगे बढ़ जाएंगे। Now next is what बेटा? Destruction of goods। पहला क्या है बच्चों? Destruction of goods। बच्चों ध्यान से लिसन। फॉर एग्जाम्पल, आई टेक एन एग्जाम्पल। स्वप्निल ने मुझसे अंडे खरीदे। क्या खरीदे स्वप्निल ने मुझसे?
ठीक है, श्रीलंका का मैप, श्रीलंका का मैप बच्चे लोग कैसे बना देते होंगे ना आसानी से। अपने इंडिया का मैप बनाना कितना डिफिकल्ट है। मतलब कुछ ऐसे ही बनता है वहाँ। यूएस का मैप तो और बढ़िया है बच्चों, सीधे ऐसा बना देने का बच्चों की जितना बड़ा बनता है। रशिया का मैप तो जितना कूदना है कूद दो। मेरे को लगता है पृथ्वी का 80% 30-40% तो अकेला किसके पास है बच्चों, कहीं से भी भागता रहता है बच्चों। ठीक है, एनीवे, सो आई सेल एग्स। सो भाई ने मेरी दुकान से अंडे खरीदे, ठीक है। हमारे बीच में क्या झला, क्या हो गया, हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हो गया बिटवीन अस। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हैज बीन एग्जीक्यूटेड, ठीक है। ओनरशिप किसको चली गई है? व्हेन आई से कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हैज बीन एग्जीक्यूटेड, व्हाट डज दैट मीन? ओनरशिप चली गई, किसको चली गई ओनरशिप? स्वप्निल अब गुड्स का क्या बन गया है? दुष्यंत सेलर था, स्वप्निल बायर था, एंड नाउ हु इज द ओनर? स्वप्निल इज द ओनर। स्वप्निल ने मुझे कहा कि दुष्यंत सर शाम को 5 बजे मैं डिलीवरी लेने आता हूं। क्या क्या करने आता हूं बच्चों? शाम को 5 बजे मैं क्या करने आता हूं? डिलीवरी लेने आता हूं। मैंने बोला नो इश्यूज। हाँ क्या? किसका है? हेलो, हाँ जी, हाँ भैया बोलिए ना। भैया मैं 10 मिनट में फोन करूँगा, मैं आता हूँ, मैं उनसे मिलता हूँ, 10 मिनट में फोन करता हूँ। रुक जाए यार, मैं फोन करता हूँ प्लीज ये बच्चों। सो क्या बोल रहा हूँ बच्चों में? सो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हमारे बीच में क्या हुआ? हो गया, ठीक है। और इसने कहा कि सर आई कम टू टेक डिलीवरी। कब डिलीवरी लेने आऊंगा? 5 बजे आऊंगा। 4 बजे गुड्स क्या हो गए? डिस्ट्रॉय हो गए। 4 बजे गुड्स क्या हो गए बच्चों? गुड्स डिस्ट्रॉय हो गए। ना मेरा सवाल यह है कि व्हाट अबाउट द कॉन्ट्रैक्ट? व्हाट अबाउट द कॉन्ट्रैक्ट? कॉन्ट्रैक्ट हमारा वैलिड है, वॉइड है या वॉइड एब इनिशियो है? देखिए वॉइड एब इनिशियो तो अग्रीमेंट होता है, कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता। क्या नहीं से दोनों पार्टीज की गलती? दोनों पार्टीज की इसमें क्या नहीं है? दोनों पार्टीज की गलती नहीं है बच्चों। बोथ द पार्टीज हैव आर अंडर नो मिस्टेक। उसने बोला डिलीवरी करना, और गुड्स मैंने डिस्ट्रॉय किए थे, अपने आप डिस्ट्रॉय हुए? मेरे को भी पता नहीं था गुड्स डिस्ट्रॉय हुए, इवन ही वाज नॉट अवेयर कि गुड्स डिस्ट्रॉय हुए। अच्छा, अगर मान लीजिए यही चीज कॉन्ट्रैक्ट के पहले हो जाती तो? कॉन्ट्रैक्ट एंटर करने के पहले, मतलब अग्रीमेंट टू सेल के, अग्रीमेंट टू सेल के बाद, अग्रीमेंट टू सेल के बाद और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के पहले, मतलब इसने मुझे टोकन दिया होता, 10 रुपीज दिए होते कि मैं सर शाम को आके लेके जाता हूं गुड्स, तो अगर इसने मुझे क्या दिया होता? टोकन दिया होता, ही वुड हैव डन एन अग्रीमेंट टू सेल विथ मी कि दुष्यंत सर मैं गुड्स कब लेके, अंडे कब लेके जाता हूं? शाम को लेके जाता हूं। एक मिनट, अग्रीमेंट, इसके पहले वाला जो एग्जांपल दिया उसमें क्या था हमारे बीच में? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल, मतलब इसको ओनरशिप ट्रांसफर हो चुकी थी। मैं अभी किसकी बात कर रहा हूं? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल या अग्रीमेंट टू सेल? अग्रीमेंट टू सेल है, ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हुई है। वो बेचारा शाम को 5 बजे आ रहा था, अपने बाकी के 100 रुपए के अंडे लिए थे, 10 रुपए उसने मेरे को दिए थे, 90 रुपए लेके आ रहा था। वो कितने रुपए लेके आ रहा था? 90 रुपए लेके आ रहा था। तो ही वॉज कमिंग विथ 90 रुपीज, ही वॉज कमिंग विथ, और उसके आने के 10 मिनट पहले बच्चों अंडों को चूहा खा गया या बिल्ली खा गई, जो भी खा गया। करेक्ट है बच्चों, उस खाना उसको था, बट दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का ना। मेरी कोई गलती नहीं है, सैलरी कोई गलती नहीं है, बायर की भी कोई गलती नहीं है। व्हाट अबाउट कॉन्ट्रैक्ट? वो एब इनिशियो नहीं होगा। एब इनिशियो क्यों नहीं होगा? क्या ना इसे जो अग्रीमेंट टू सेल था मैं उसको भी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल मान सकता हूं क्या? क्यों? जो अग्रीमेंट टू सेल था हमारे बीच में, क्या मैं उसको भी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल मान सकता हूं? क्यों मान सकता हूं? क्योंकि आई अग्रीड, मैं क्या कर चुका था?
कि मैं ओनरशिप क्या करने वाला हूं, मैंने आपको बताया कि अग्रीमेंट टू सेल अपन किस में कर सकते हैं, अग्रीमेंट टू सेल अपन किस में कर सकते हैं, फ्यूचर गुड्स में भी कर सकते हैं, और तो अपने पास तो एग्जिस्टिंग गुड्स थे, तो जो भी था, अगर मान लो अग्रीमेंट टू सेल होता, अगर आपको क्या मानना है इसको, तो वो हो जाता वॉइड एब इनिशियो। लेकिन मैं अग्रीमेंट टू सेल नहीं मानूंगा ना, क्यों नहीं मानूंगा, क्योंकि देखिए अग्रीमेंट वॉइड एब इनिशियो का मतलब वो कभी भी वैलिड था ही नहीं। लेकिन मेरा और स्वप्निल का जो कॉन्ट्रैक्ट था, भले वो अग्रीमेंट टू सेल था, बट इट वॉज अ कॉन्ट्रैक्ट, क्यों, लीगली एनफोर्सेबल था ना, एग्जिस्टिंग गुड्स थे। सो सेम बच्चों यहां पे भी वही होगा, क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा, क्योंकि ना मेरी गलती थी और ना उसकी गलती। सर डैमेजेस वगैरह कौन पे करेगा, कुछ नहीं बच्चों, जिसके कस्टडी में थे गुड्स समझ लेना, लॉस क्या होगा वही बेयर करेगा, मुझे इसको नए गुड्स क्या करने पड़ेंगे, देने पड़ेंगे। सो ध्यान देखिए, इन केस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल, सेक्शन कौन सा बच्चों, द कॉन्ट्रैक्ट बिकम, एक मिनट, कॉन्ट्रैक्ट बिकम्स वॉइड का मतलब क्या हो गया, बिकम्स वॉइड मतलब पहले वैलिड था, कहीं ना कहीं उसको लॉ सपोर्ट, और वॉइड अब इनिशियो, भाई ने बोला कि सर ये वॉइड अब इनिशियो बोलो, मैंने नहीं बोला, क्यों नहीं बोला, क्योंकि कहीं ना कहीं तो उसको लॉ ने सपोर्ट, वॉइड अब इनिशियो मतलब लॉ ने उसको कभी सपोर्ट किया नहीं। द कॉन्ट्रैक्ट बिकम्स वॉइड इन द फॉलोइंग केसेस, पहला क्या था, देयर मस्ट बी अ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल ऑफ व्हाट बेटा, स्पेसिफिक गुड्स, मतलब अरे मैं स्पेसिफिक गुड्स मतलब जो बायर और सेलर ने क्या कर दिए हैं, स्पेसिफाई का, तो मैंने स्पेसिफाई कर दिया था ना, मुझे 10 अंडे चाहिए, स्पेसिफिक गुड्स। द गुड्स मस्ट हैव बीन पेरिश्ड और डैमेज्ड, कब बच्चों, बिफोर मेकिंग कॉन्ट्रैक्ट, अगर गुड्स कब डैमेज हो रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट के पहले, अग्रीमेंट के बाद। द सेलर मस्ट बी नॉट अवेयर ऑफ व्हाट बेटा, सेलर को पता ही नहीं था कि उसके गुड्स क्या हो गए हैं, डिस्ट्रॉय हो गए, तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो गया, वॉइड हो जाएगा, वॉइड। दूसरा, इन केस ऑफ व्हाट बेटा, मेरा रिमोट मैं खुद ढूंढ रहा हूं, मैं गर्मी में बैठा हूं, अभी ये वाला नहीं, पूरा एक मनो से पूछना, एक और रिमोट होगा, वो नहीं, वो वाला तो देते, अरे तो बिंदास करना भाई, नहीं हो रहा क्या, अरे यार, और ये 28 पे, ये उससे बोलना मनो से इसका रिमोट देगा, ये रुके क्यों नहीं हो रहा है, रुक जाओ, ऊपर से बंद किया होगा शायद, मैं करवाता हूँ वो कल, इधर हो, अग्रीमेंट बिकम्स वॉइड इन द फॉलोइंग केसेस, इधर देखिए अग्रीमेंट क्या हो जाएगा, देयर मस्ट बी एन अग्रीमेंट टू सेल विच गुड्स, देयर मस्ट बी एन अग्रीमेंट टू सेल व्हाट बेटा, स्पेसिफिक गुड्स। द गुड्स मस्ट हैव बीन पेरिश्ड, कब बच्चों, पूरा ये इसका है, दूसरा क्या है, द गुड्स मस्ट हैव बीन पेरिश्ड, कब पेरिश होनी चाहिए गुड्स, बिफोर द व्हाट बेटा, बिफोर द अग्रीमेंट टू सेल बिकम्स सेल, देयर मस्ट बी नो फॉल्ट ऑफ बायर एंड सेलर, द रिस्क मस्ट हैव नॉट पास टू बायर, तो इस केस में बी, इन केस ऑफ अग्रीमेंट टू सेल व्हाट्स हैपनिंग बच्चों, अग्रीमेंट टू सेल में क्या बोल रही है, अग्रीमेंट क्या हो जाएगा, वॉइड हो जाएगा, कब वॉइड हो जाएगा, अगर गुड्स कब डिस्ट्रॉय हो गए। अच्छा एक मिनट, अब यहां पे एक और चीज यूज किया अपन ने, अग्रीमेंट टू सेल के बाद, बट कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के पहले, अगर क्वेश्चन में ऐसा स्पेसिफिकली लिखा हुआ है, अग्रीमेंट टू सेल के बट कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के पहले, इसका मतलब सिर्फ आप क्या देके गए हो, मुझे टोकन देके गए हो, तो यहां पे क्या होना चाहिए, वॉइड एब इनिशियो या वॉइड कॉन्ट्रैक्ट, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है, लेकिन अगर वॉइड एब इनिशियो भी किया तो भी कोई दिक्कत नहीं है। यहां पे आपका जस्टिफिकेशन काम आ जाएगा, कौन सा, अग्रीमेंट टू सेल के बाद, क्योंकि देखिए क्वेश्चन में स्पेसिफिकली क्या लिखा है, अग्रीमेंट टू सेल के बाद और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के पहले। अगर सिर्फ लिखा होता अग्रीमेंट टू सेल के बाद, कब भेजना है बच्चों, सिर्फ लिखा होता अग्रीमेंट टू सेल के बाद, मतलब मैं क्या मान लूं, नहीं सुनो, मैं क्या मान सकता था कि अग्रीमेंट टू सेल भी क्या है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल है, अग्रीमेंट टू सेल भी क्या है, लेकिन अगर क्वेश्चन में स्पेसिफिकली लिखा है कि अग्रीमेंट टू सेल के बाद और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के पहले, मतलब दैट अग्रीमेंट वाज ओनली एन अग्रीमेंट, इट वाज नॉट अ, मतलब पार्टीज की इंटेंशन क्या थी कि इट्स जस्ट एन अग्रीमेंट,
कॉन्ट्रैक्ट नहीं था वो, इट वॉज नॉट अ क्रेडिट सेल, इट वॉज नॉट अ कॉन्ट्रैक्ट। तो अगर मान लो अग्रीमेंट टू सेल के बाद और गुड्स की ओनरशिप ट्रांसफर होने के पहले अगर गुड्स डिस्ट्रॉय होते हैं तो क्या नहीं से मैं बोल सकता हूं वॉइड अब। क्यों वॉइड अब इनिशियो? क्योंकि यहां क्वेश्चन में स्पेसिफिकली क्या लिखा है, पार्टीज के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ नहीं है, तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ तो फिर क्या हो जाएगा, वॉइड अब इनिशियो। इज दैट क्लियर बच्चों? थोड़ा सा समझना है इसमें, क्योंकि अगर वो मेरे से बोलेगा कि अग्रीमेंट टू सेल है और कौन से गुड्स का है, एग्जिस्टिंग गुड्स का, तो मैं ये मान सकता हूं कि अग्रीमेंट टू सेल नहीं है, वो एक्चुअली में क्या है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल है, जिसमें ये प्रॉमिस किया जा रहा है कि मैं ओनरशिप कब ट्रांसफर करूंगा, फ्यूचर में। लेकिन अगर क्वेश्चन में स्पेसिफिक लिखा रहा है कि अग्रीमेंट टू सेल के बाद बट कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के पहले, तो फिर मैं मान लूंगा कि मेरा अग्रीमेंट क्या होगा, वॉइड एब इनिशियो। ठीक है, एक बार जाके घर पे रीड कर लेना थोड़ा सा ठंडे दिमाग से। नेक्स्ट देखेंगे बच्चों, व्हाट इज असर्टेनमेंट ऑफ प्राइस। सो एक मिनट, चलो एक बार लास्ट पॉइंट सुन लो। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के बाद अगर गुड्स डिस्ट्रॉय होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के बाद अगर गुड्स डिस्ट्रॉय होते हैं, सेलर के पास रखे हुए हैं गुड्स, तो और बायर को पता नहीं है, तो रिस्पॉन्सिबल कौन है? सॉरी, सेलर को भी पता नहीं है और बायर को भी पता नहीं है, लेकिन गुड्स किसके पास रखे हुए हैं और डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, हु विल बी रिस्पॉन्सिबल? नो वन। मेरे को नहीं पता कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, बट कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा, वॉइड हो जाएगा। जैसे ही गुड्स डिस्ट्रॉय हुए वैसे ही कॉन्ट्रैक्ट को लॉ सपोर्ट करना क्या कर देगा, बंद कर देगा। अग्रीमेंट टू सेल के बाद बट कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के पहले, वॉइड एब इनिशियो। अग्रीमेंट टू सेल के बाद बट किसके पहले, कॉन्ट्रैक्ट के पहले। नाउ व्हाट इज असर्टेनमेंट ऑफ प्राइस? एग्जैक्ट बच्चे हमेशा याद रखिए बच्चे, डोंट यू थिंक सो कि विदाउट प्राइस देयर कैन बी नो सेल? क्या मैं ये कह सकता हूं कि प्राइस के बिना सेल नहीं हो सकती? यस और नो? सेल के बिना प्राइस के बिना देयर कैन बी नो सेल। सो इट्स वेरी इसेंशियल टू असर्टेन व्हाट बेटा, प्राइस। द प्राइस एट विच गुड्स आर टू बी सोल्ड कैन बी डिसाइडेड इन द फॉलोइंग वेज। पहला क्या है, प्राइस कैन बी फिक्स्ड इन द कॉन्ट्रैक्ट इटसेल्फ। कॉन्ट्रैक्ट इटसेल्फ मतलब बच्चों, आप लोग मेरी दुकान से आलू खरीदने आए, राधा ने कहा कि सर आलू मैं 50 रुपए किलो में खरीदूंगी। मैंने बोला ओके बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। सो क्या हो गया, व्हेन डिड वी डिसाइड द प्राइस, या वेयर डिड वी डिसाइड द प्राइस? वी डिसाइडेड द प्राइस इन द, या वी डिसाइडेड द प्राइस एट द टाइम ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। 90% केस में ऐसा ही होता है। आप दुकान में फर्नीचर खरीदने जाते हो, आप दुकान में बोतल खरीदने जाते हो, आप दुकान में प्रोजेक्टर, वट एवर यू गो इन शॉप टू परचेज फॉर, व्हाट यू डू, आप उसी समय प्राइस डिसाइड करते हो। मतलब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल होते टाइम प्राइस डिसाइड होता है। लेकिन दिक्कत कब आती है, दिक्कत कब आती है, जब कॉन्ट्रैक्ट में प्राइस, जब आप लोग फेस टू फेस प्राइस डिसाइड नहीं करते, आप कुछ दूसरा तरीका डिसाइड करते हो। व्हाट यू डिसाइड? आप, दिक्कत कब आएगी, जब आप फेस टू फेस प्राइस डिसाइड नहीं करते, आप प्राइस डिसाइड करने के लिए किसी दूसरे तरीके का क्या करते हो, फॉलोइंग करते हो। तो पहला क्या है, सो मैंने एक राधा से पूछा, राधा को कहा कि आलू 100 रुपए किलो में बेचूंगा मैं। राधा बोलती है फार महंगा है बहुत आपका आलू। मैंने राधा देख, सुबह से मैंने सब लोगों को 100 में ही बेचा है। तो राधा बोलती नहीं, एक काम करते हैं, जॉली जो बोलेगी उस प्राइस पे मैं खरीदूंगी। मैं ठीक है, जॉली तो मेरे सुबह सुबह 4 किलो आलू लेके गई है। तो हम लोगों ने क्या डिसाइड किया, व्हाट हैव वी डिसाइडेड फॉर, हु विल डिसाइड द प्राइस? थर्ड पार्टी प्राइस डिसाइड करेगी, इस पे हमारा कॉन्ट्रैक्ट होगा। हो सकता है ऐसा, वैल्यूअर वगैरह आपको पता होगा। उसके बाद बेचारी जॉली घर से आ रही थी प्राइस डिसाइड करने के लिए, इसका रास्ते में सर दर्द दिया, चक्कर आया और गिर गई। तो मेरा और राधा का कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा, वैलिड या वॉइड? क्यों वॉइड हो जाएगा? अंकिता क्यों वॉइड हो जाएगा? चेतन क्यों वॉइड हो जाएगा? क्योंकि प्राइस, थर्ड पार्टी प्राइस डिसाइड नहीं कर पाई, और बिना प्राइस के क्या नहीं होगा, कॉन्ट्रैक्ट हो ही नहीं सकता। उसके बाद, इफ थर्ड पार्टी वॉज प्रिवेंटेड बाय पार्टी इन डिसाइडिंग प्राइस, द पार्टी हु इज एट डिफॉल्ट विल बी लायबल टू मेक द कॉम्पनसेशन टू अग्री पार्टी। जॉली आ रही थी प्राइस डिसाइड करने के लिए, एंड आई वॉज वेरी श्योर कि जॉली 100 में डिसाइड करेगी, बट राधा को डर लग रहा था, यार मैंने फालतू में जॉली का नाम ले दिया, अब जॉली अगर 200 बोलेगी तो मेरे को 200 में भी लेना पड़ेगा। जॉली ने क्या किया, जैसे ही जॉली वहां पे आ रही थी, राधा ने अपना खींच के थैला था सब्जी से भरा हुआ, सीधे जॉली को फेंक के मारा। जॉली वहीं सब्जी मंडी में गिर गई बच्चों। तो क्या हो गया बच्चों,
तो कैन आई से थर्ड पार्टी उसके बाद राधा मेरे को आके बोलती मैं तो नहीं लूंगी, जॉली प्राइस डिसाइड कर ही नहीं पाई, जॉली तो वहां गिर गई है. सो व्हाट विल हैपन? राधा विल पे कॉम्पनसेशन टू होम बच्चों, मैं अग्री पार्टी की. मेरे आलू बिकने थे ना, तो अब कॉन्ट्रैक्ट तो वॉइड हो जाएगी, जॉली डिसाइड नहीं करेगी, तो लॉस किसका होगा? तो जॉली विल मेक सॉरी राधा विल पे मी द कॉम्पनसेशन. If the price could not be decided and the seller transferred the goods to the buyer must pay a reasonable price to the seller. जॉली बोलती कि दुष्यंत सर मैं आ नहीं पाऊंगी, मैं कल आती हूँ सर, आप राधा को गुड्स दे दो, कोई दिक्कत नहीं है, राधा अपनी है. मैंने बोला ठीक है अपनी है तो तेरी है. तो राधा बोलती सर प्लीज सर आज मेरे को घर पे दम आलू खाने का है. मैं ठीक है, एक मिनट, राधा से मैंने पैसे लिए क्या? पैसे प्राइस हमारा कब डिसाइड होने वाला है? थर्ड पार्टी तो कल डिसाइड करने वाली है. अब राधा को मैंने गुड फेथ में इसके ऊपर ट्रस्ट करके क्या दे दिए? इसको आलू दे दिए. पैसा अभी तक मुझे मिला और रात को इसने पूरे 1 किलो आलू का दम आलू बना के खा भी लिया. नाउ इन दिस केस फिर जॉली मेरे को फोन करे बोलती है अरे सर मैं नहीं आ पाऊंगी, माफ करो. क्या हो गया है बच्चों? मैं कट गया बच्चों? हाँ है ना? तो बच्चों इस केस में गुड्स का पोजीशन ऑलरेडी मैंने सेल कर दी राधा को. अभी तक प्राइस फिक्स किस तरह से नहीं फिक्स हुआ? जिस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट में लिखा था. तो क्या होगा बच्चों? सो क्या होगा? कैन आई से जॉली से मैं सॉरी जॉली बोल रहा हूं, राधा से मैं क्या ले सकता हूं? आई कैन टेक अ कॉम्पनसेशन और डैमेजेस. किससे बच्चों? और कौन कॉम्पनसेशन क्या लूंगा मैं? एक रीजनेबल प्राइस चार्ज कर सकता हूं. व्हाट कैन आई चार्ज फॉर? आई कैन चार्ज अ रीजनेबल प्राइस फ्रॉम राधा. तीसरा तरीका क्या है बच्चों? तो ये पहला तरीका हो गया, दूसरा तरीका ये हो गया थर्ड पार्टी वाला. तीसरा तरीका क्या है? इन द कोर्स ऑफ डीलिंग्स बिटवीन द पार्टीज. व्हाट इज इन द कोर्स ऑफ डीलिंग्स बिटवीन द पार्टीज? राधा पहली बार मेरे आलू लेने आई, मैंने इसको 10 रुपीज पर केजी में बेच दिया. मैंने राधा से कहा कि राधा आप जितनी बार भी आलू लेने आओगे हर बार मैं प्राइस 2% से बढ़ाता जाऊंगा. कितने परसेंट से? आज आप 10 रुपए में लेने आए हो, परसों लेने आओगे तो मैं 10 रुपए 20 पैसा चार्ज करूंगा, उसके बाद 10 रुपए 40 पैसा चार्ज करूंगा. हर बार से मैं प्राइस कितने कितने परसेंट से बढ़ाता जाऊंगा. एवरी टाइम आई विल रेज द प्राइस बाय हाउ मेनी परसेंट? 2% से मैं हर बार गुड्स के प्राइस को क्या कर दूंगा? बढ़ाता जाऊंगा. सो व्हाट आर वी डूइंग? तो मैं और राधा प्राइस कैसे फिक्स कर रहे हैं? इन द कोर्स ऑफ डीलिंग्स. इन द कोर्स ऑफ अलाउड और नॉट अलाउड? इन द कोर्स ऑफ डीलिंग्स मतलब पार्टीज जब अपनी डील कर रही हैं तब भी वो क्या कर सकती हैं? खुद से प्राइस फिक्स कर सकती हैं. इज दैट क्लियर टू एवरीवन? नेक्स्ट क्या है बच्चों? नेक्स्ट इज स्टिपुलेशन ऑफ टाइम. स्टिपुलेशन का मतलब क्या होता है बच्चों? टर्म्स एंड कंडीशंस. प्लीज हियर. स्टिपुलेशन का मतलब होता है टर्म्स एंड कंडीशंस. एक मिनट बच्चों. तो जब बायर और सेलर के बीच में क्या होता है? कॉन्ट्रैक्ट होता है. जब बायर और सेलर के बीच में क्या होता है? व्हेन द कॉन्ट्रैक्ट टेक्स प्लेस बिटवीन हुम बच्चों? दो मेन कंडीशन होती हैं. एक होती है स्टिपुलेशन एज टू टाइम फॉर पेमेंट ऑफ मनी या पेमेंट ऑफ प्राइस. और दूसरा होता है स्टिपुलेशन फॉर ट्रांसफर ऑफ व्हाट बेटा? ओनरशिप या डिलीवरी लिख लो. चलो ठीक है बच्चों, हमेशा याद रखना कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है? प्राइस या डिलीवरी? प्राइस के टर्म्स एंड कंडीशन कभी भी इंपॉर्टेंट नहीं होते. प्राइस के टर्म्स एंड कंडीशन कभी भी इंपॉर्टेंट नहीं होते. यार मुझे लग रहा है ना यहां पे स्टिपुलेशन फॉर टाइम फॉर ओनरशिप होना चाहिए. स्टिपुलेशन फॉर ट्रांसफर ऑफ व्हाट?
मुझे ऐसा मन में आ रहा है यार, एक बार देखना पड़ेगा। एक मिनट। हाँ, पूरा बर्बाद कर दिया बच्चों को तो। जबकि मैं तो कुछ चेक भी नहीं करता गूगल पे, बताता रहेगा ये नई पिक्चर आ गई, ये नई हीरोइन आई है, क्या करने का अपने को। पी ये बेयर एक्ट है। कौन सा गुड एक्ट है ये? जो लॉ होता है इसी लैंग्वेज में लिखा होता है। ये देखिए सेक्शन 6, एग्जिस्टिंग गुड्स, फ्यूचर गुड्स, गुड्स पेरिशिंग, असर्टेनमेंट ऑफ प्राइस, अग्रीमेंट टू सेल। हाँ देखो क्या लिखा है, वेदर एनी unless a different intention appears from the terms of the contract, stipulation as to time for payment are not deemed to be what beta? Essence of the contract. Whether by any stipulation as to time is of essence or contract or not depend upon what beta? चलिए तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है बच्चों, तो बाकी तो वो बोल ही रहे। चलिए तो ये पहला पॉइंट क्लियर है। स्टिपुलेशन एज टू पेमेंट ऑफ प्राइस इज नेवर एन एसेंशियल ऑफ। इसका मतलब आपसे मैंने गुड्स खरीदा है, आपसे मैंने क्या खरीदा है? गुड्स खरीदा, और मैंने आपसे प्रॉमिस किया कि मैं आपके पैसे 10 दिन में दे दूंगा। तो बच्चों अगर वो पैसे मैंने 10 दिन के बाद नहीं दिए तो ओनरशिप पे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि स्टिपुलेशन एज टू पेमेंट ऑफ टाइम, स्टिपुलेशन एज टू पेमेंट ऑफ टाइम फॉर व्हाट बेटा? पेमेंट ऑफ प्राइस। स्टिपुलेशन एज टू व्हाट बेटा? पेमेंट ऑफ प्राइस। मतलब टर्म्स एंड कंडीशंस रिलेटिंग टू पेमेंट ऑफ प्राइस इज नेवर एन, मतलब अगर मैंने आपके साथ मैंने आपसे कोई गुड्स खरीदा है और मैंने आपको तुरंत प्राइस नहीं दिया, मैंने क्या बोला कि मैं प्राइस आपको फ्यूचर में दूंगा। क्या दूंगा? प्राइस कब दूंगा? प्रॉमिस किया है। और मान लो वो प्रॉमिस मैं पूरा नहीं कर पाता, तो क्या कॉन्ट्रैक्ट को कोई फर्क पड़ता है? नहीं पड़ता। क्यों नहीं पड़ता? क्योंकि प्राइस जो है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में प्राइस होना चाहिए, बट प्राइस को पे करने का जो प्रॉमिस है वो इसेंशियल एलिमेंट नहीं है। देयर हैज टू बी अ प्राइस। प्राइस आप आज भी पे कर सकते हो, प्राइस आप फ्यूचर में भी पे कर सकते हो। पहला पॉइंट। लेकिन स्टिपुलेशन हैज टू व्हाट बेटा? तो बच्चों ये वाला पॉइंट कट ही कर देना। मतलब प्राइस वाला सेक्शन में क्या लिखा है? 12 में सेक्शन में क्या लिखा है? इंपॉर्टेंट क्या नहीं है? प्राइस नहीं है। अब कौन सा दूसरा एलिमेंट इंपॉर्टेंट है या इंपॉर्टेंट नहीं है, वो पार्टीज कैसे डिसाइड कर सकती हैं? बच्चों हाउ कैन द पार्टीज डिसाइड? हाउ कैन द पार्टीज डिसाइड? क्या इसे कॉन्ट्रैक्ट से डिसाइड कर सकती हैं? एक मिनट। अच्छा तो बच्चों एक मिनट। However, the parties by making an agreement can avoid these rules. तो जनरल रूल क्या है कि पेमेंट ऑफ प्राइस, स्टिपुलेशन टू पेमेंट ऑफ प्राइस एसेंशियल कंडीशन, बट डिलीवरी कहीं पे तो लिखा होगा इसलिए मैं नोट्स में लिखा, बट मुझे डिलीवरी के बदले लगता था कि ये ओनरशिप होना चाहिए। ठीक है, वहां पे लेकिन कुछ भी नहीं लिखा है। तो इंपॉर्टेंट क्या है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में? प्राइस इंपॉर्टेंट है या ओनरशिप इंपॉर्टेंट है? तो यहां पे ओनरशिप आना चाहिए मेरे हिसाब से डिलीवरी के बदले। ओनरशिप इज इंपॉर्टेंट। लेकिन पार्टी से दोनों रूल्स को क्या कर सकती हैं? पार्टी से दोनों रूल्स को अवॉइड कर सकती है। कैसे अवॉइड कर सकती हैं? अग्रीमेंट करके। तो मैं अगर श्रीमुख को कोई चीज बेच रहा हूं, मैं उसमें ऐसा लिख सकता हूं कि देख श्रीमुख, स्टिपुलेशन एज टू पेमेंट ऑफ प्राइस विल बी इसेंशियल, बट ओनरशिप का ट्रांसफर विल नॉट बी। क्या हम दोनों ऐसी आपस में अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं? यस। लेकिन अगर हम कुछ भी अंडरस्टैंडिंग नहीं करते तो, इफ यू डू नॉट अग्री ऑन एनीथिंग देन, तो हमेशा याद रखना टर्म्स एंड कंडीशंस रिलेटिंग टू पेमेंट ऑफ प्राइस आर नेवर एन एसेंस ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल की कभी भी इसेंशियल कंडीशन नहीं है। इसका मतलब कि अगर मैंने आपको कुछ बेचा है, आपने मेरे से प्रॉमिस किया था कि आप मुझे पैसे देंगे, लेकिन आप उस डेट को पैसे नहीं दे पाए, तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल पे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपकी ओनरशिप पे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं कोर्ट जाऊंगा, मैं कहाँ जाऊंगा? कोर्ट जाऊंगा, और मैं अपने राइट्स क्या करूंगा? एनफोर्स करूंगा, बट आपकी ओनरशिप पे ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो लॉस में कौन होगा? सैलरी लॉस में होगा। कौन लॉस में होगा? चलिए बच्चों नया डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। नया डिस्कशन क्या है बच्चों? कंडीशंस एंड वारंटीज। नाउ प्लीज हियर बच्चों।
Please hear. So मेरा जो अगला डिस्कशन है दैट इज ऑन व्हाट बेटा? कंडीशंस एंड please hear. So the next discussion that I'll be doing with you is on condition and warranties. So बेसिक्स क्लियर है सबको? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल क्या होता है, एग्रीमेंट टू सेल क्या होता है, काइंड्स ऑफ गुड्स क्या होते हैं, गुड्स डिलीवरी के पहले अगर डिस्ट्रॉय हो गए, अग्रीमेंट टू सेल के बाद बट कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के पहले डिस्ट्रॉय हो गए। तो ये सारी चीजें अपन ने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ी। स्टिपुलेशंस क्या है, प्राइस कैसे डिटरमाइन करते हैं, हायर परचेज क्या है, बिलमेंट क्या है, ये सब चीजें अपन ने कहां पे डिस्कस की? इन द फर्स्ट पार्ट। जो आज का डिस्कशन मैं आपके साथ स्टार्ट करूंगा दैट इज ऑन व्हाट बेटा? कंडीशन एंड वारंटी। सिर्फ मैं बेसिक बताऊंगा। When the contract of sale takes place, जब क्या होता है? जब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल होता है किसके बीच में? जब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल होता है किसके बीच में? सेलर और बायर के बीच में। तो सेलर और बायर के बीच में बहुत सारे स्टिपुलेशंस अग्री होते हैं। स्टिपुलेशन मतलब अगेन टर्म्स एंड कंडीशंस। मैं प्राइस की बात नहीं कर रहा हूं, प्राइस तो अपन ने डिस्कस कर लिया। सेलर और बायर के बीच में बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस अग्री होते हैं। कब अग्री होते हैं बच्चों? जब क्या होता है? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल जब बायर और सेलर के बीच में होता है। तो अगर मैं कोई दुकान जाता हूं सामान खरीदने के लिए तो मेरे बीच में और दुकानदार के बीच में बहुत सारी बातें अग्री होती हैं। ठीक है? जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इफ आई गो टू बाय दिस मोबाइल फोन, तो मेरे और सेलर के बीच में बहुत सारी चीजें अग्री होंगी कि भाई ये मोबाइल कैसा है, क्या इस मोबाइल से क्लियर बातें होती हैं, डज दिस मोबाइल possess अ गुड कैमरा, देन ब्लूटूथ है इसमें। तो आई आस्क फॉर फीचर्स, ये वाटर रेजिस्टेंट है या वाटर प्रूफ है, क्या है ये बताइए। सो आई विल बी सीकिंग टू नो मेनी फीचर्स पर्टेनिंग टू दिस मोबाइल फोन एंड ही विल आंसर। आप जब कोई सामान खरीदते हो तो उस सामान से रिलेटेड एक ऐसी चीज होती है, अगर वो चीज ना हो तो आप कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल कैंसिल भी करोगे। आप एक वॉशिंग मशीन तो खरीद के लाए बट वो वॉशिंग मशीन बेहतरीन है, लुक्स वुक्स जबरदस्त है, एकदम आप रिमोट दबाते तो आपके पास आती चल के एकदम, उसे बोलो खोल तो पूरा अपने आप को खोल लेती है बच्चों। उससे बोलो कपड़े उठाओ तो वहां से एक रोबोट जैसा आदमी आता है, कपड़े उठा रहा है, 2 हाथ निकलते हैं बराबर। इतनी प्यारी मशीन है, बस वो एक काम नहीं कर पाती, कपड़े नहीं धो पाती बच्चों। वुड यू लाइक टू बाय दैट मशीन? क्या वो मशीन खरीदेंगे? नेवर। सो मैं ये बोल रहा हूं, तो जब बायर और सेलर के बीच में क्या होता है? डिस्कशंस होते हैं सेल से रिलेटेड, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल से रिलेटेड। तो बायर और सेलर के बीच में क्या होती है? बहुत सारी चीजें क्या होती है, बहुत सारी बातें क्या होती हैं? एक्सचेंज होती हैं। ठीक है? उनमें से कुछ ऐसी चीजें होती हैं, उनमें से कुछ स्टिपुलेशंस कॉन्ट्रैक्ट का क्या बन जाते हैं? उनमें से कुछ स्टिपुलेशंस कॉन्ट्रैक्ट का क्या बन जाते हैं? जो क्या नहीं हुए, जो फुलफिल नहीं हुए तो कॉन्ट्रैक्ट क्या हो सकता है? रेप्यूडिएट हो सकता है।
रेपुडिएट का मतलब कैंसिल हो सकता है। और कुछ ऐसी इसेंशियल एलिमेंट होते हैं जो इसेंशियल, जो चाहिए बट इसेंशियल नहीं है, मतलब जो अगर फुलफिल नहीं हुए तो बायर क्या करेगा, सामान वापस करेगा या थोड़ा बहुत कॉम्पनसेशन मांग लेगा। सामान वापस तो नहीं करेगा बट थोड़ा बहुत क्या मांग लेगा, कॉम्पनसेशन मांग लेगा। एग्जाम्पल आई टेल यू। अच्छा, ये कंडीशंस का, कंडीशंस प्लस वारंटीज, ये जो भी अपन पढ़ रहे हैं, इनके कंसेप्ट क्यों पढ़ा रहा हूं मैं, या इनके कंसेप्ट क्यों दिए हुए हैं सेल ऑफ गुड्स एक्ट में, किसको प्रोटेक्ट करने के लिए, बायर को प्रोटेक्ट करने के लिए। सो आई वेंट टू परचेज अ वॉशिंग मशीन, और मैंने बोला कि देखो मुझे ऐसी वॉशिंग मशीन चाहिए जिसमें 3-4 फीचर्स हो। नंबर 1, इट मस्ट बी एबल टू कलेक्ट क्लोथ्स, इट मस्ट बी एबल टू कलेक्ट क्लोथ्स फ्रॉम द फ्लोर। जमीन से क्या कलेक्ट करने की इच्छा करनी चाहिए इसको, कपड़े उठा के अपने में डालना चाहिए। नंबर 1, इट शुड कॉल मी, इट शुड टॉक टू मी। जब मैं घर पे अकेला फील कर रहा हूं तो इट शुड टॉक टू मी। दर्द दिलों के कम हो जाते हम तुम अगर संग हो जाते, तो इट शुड टॉक टू मी। मैं उससे बात करूंगा, कैसी हो, क्या कर रही हो, कपड़े धुल रहे हैं बराबर, मजा आ रहा है, कैसे घूम रही हो, तो उसको भी मुझसे बात करें। दुष्यंत, हाय दुष्यंत, लेक्चर कैसे रहे आपके, ये भी मेरी रिक्वायरमेंट। तीसरी रिक्वायरमेंट थी, कपड़े भी धोने चाहिए। क्या धोने चाहिए? फिर दुकानदार ने बोला सर है मेरे पास वॉशिंग मशीन, आप बताओ कि सबसे ज्यादा जरूरी चीज क्या। मैंने बोला देखो बाकी कुछ हो पाए या ना हो पाए, मुझे कपड़े धुलवाने हैं। अगर बात नहीं करे तो भी चलेगा, अगर जमीन से कपड़े उठा के खुद में ना डाले तो भी चलेगा, बट क्या होना चाहिए, कपड़े धोने जो, बता दूं मैं आपको। एंड देन दुकानदार ने क्या किया, मुझे बोली सर ये हमारी लेटेस्ट वॉशिंग मशीन है, LG। यस और नो? मैं वॉशिंग मशीन खरीद के ले आया। वॉशिंग मशीन मैंने कपड़े डाले, ऑन किया उसका बटन, टुक टुक मशीन चालू हुई। पहले तो एकदम आवाज आई, फिर एकदम कपड़े धुलने स्टार्ट हुए, बंद हो गई। फिर मैंने वापस से स्टार्ट किया, बच्चों स्टार्ट इच नहीं हुई। फिर बच्चों वो मशीन बोली दुष्यंत तुम उदास हो, मैंने बोला हाँ। बोले डोंट वरी, मैं तुम्हारे पैर दबाती हूँ, लेट जाओ। मैं लेट गया, बच्चों बढ़िया मसाज वसाज दिया उसने मेरे को। 2 हाथ निकले वहां से, उसे बोले दुष्यंत तुम्हारे गंदे कपड़े कहाँ रखे? मैंने बोला बाथरूम में। बोले मैं लेके आती हूँ। 2 पैर भी निकले, जाके लेके आई। सब कुछ कर रही है बच्चों, सिर्फ कपड़े ही धो रही है, धो पा रही है बच्चों। सो व्हाट विल आई डू? मेरे कॉन्ट्रैक्ट, जो मेरी इसेंशियल कंडीशन थी वो सेटिस्फाइड हुई या नहीं हुई? तो बच्चों मैं कॉन्ट्रैक्ट में रहूंगा या कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दूं? तो बच्चों जो इसेंशियल स्टिपुलेशंस हैं, जो इसेंशियल टर्म्स एंड कंडीशन है, जिनके सेटिस्फाई ना होने पे बायर क्या कर सकता है? Those stipulations are referred as what beta? Those stipulations are referred as what beta? Conditions. Is that clear? ऐसे स्टिपुलेशन जिनके फुलफिल ना होने पे आप कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल तो नहीं कर सकते, बट क्या मांग सकते हो? डैमेजेस मांग सकते हो। Those stipulations are referred as what is? That's it बच्चों, आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे।